زیادٕ گژھان پریشان تہٕ رٹھ سا أمِس ہُہ مایِک مایِک مہ لاگہِ آواز یی نہٕ صاف مےٚ حظ چھِ وا کیٛاہ بہٕ اَن پَڑھ چھُس عبدالعزیز مہمان اب آنے والا ہے تقریباً باہر کی گیٹ پر پہنچ رہے ہیں آپ لوگ انتظار میں رہیے انشاءاللہ بہت جلدی پہنچ جائیں گے آج کوئی بھی ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ وہ اس پارٹی سے وہ اس پارٹی سے بحیثیت کشمیری بحیثیت کشمیری مسلمان بحیثیت کانگریس نیشنل کانفرنس اور بھی جتنے مجھے یہاں مقبول صاحب دکھائی دے رہے سامنے اگر پہلے میری نظر پڑتی تو شاید میں اس کو کہیں سے نکال کے لاتا مگر پھر بھی میں مقبول صاحب کھڑا ہو جائے میں یہی سے آپ کا سواگت کروں گا یہ مقبول صاحب ہیں جنہوں نے اس اتحاد کو مدد کیا ذرا زوردار تالیوں سے ان کو سواگت کرو زوردار زوردار کیونکہ یہ سپیچ میں جو تھا ان کا تسلی ہونا چاہیے اور سارے رنگ نسل کے لوگ یہاں موجود ہیں سارے پولیٹیکل سوچ رکھنے والے یہاں موجود ہیں اور امید یہی کریں گے بورش آباد سے کچھ نہیں تو 50,000 ووٹوں سے آپ جیت بناؤ گے اتحاد کے کینڈیڈیٹ کو اور وہ مجھے یقین ہے گاؤں گاؤں وہ یقین ملا ماتاؤں بہنوں نے وہ یقین دیا تو اس لیے میں گزارش کروں گا رضا صاحب کو وہ 5 منٹ کے لیے 3 منٹ کے لیے مائک پکڑ لے جب تک راہل جی کو میں نیچے ریسیو کروں اگر آپ کا اجازت ہے میں نیچے جاؤں ریسیو کرنے کے لیے میں آپ کے بدلے ان کو یہاں سے پکڑ کے لاؤں اوپر اچھا رضا صاحب آپ یہ سنبھالیے نعرے کا جواب زور سے دیجیے انڈین نیشنل کانگریس جناب راہل گاندھی جی جب راہل جی اور ڈاکٹر صاحب آئے گا تو بہت زور کا ہونا چاہیے یہ کی نہیں ایسے والا ہی سر انڈین نیشنل کانگریس جناب راہل گاندھی این سی کانگریس یہ ہم میر صاحب نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا کہ کس طرح راہل جی کا سواگت کرنا ہے کس طرح ڈاکٹر فاروق صاحب کا سواگت کرنا ہے یہ آپ لوگوں کی علاقے کی پہچان ہے کہ آپ لوگوں نے راہل جی کو سواگت کیسے کیا کس دم و خم سے کیا تو میر صاحب نے جو جو آپ لوگوں کو ہدایت دی ان پر آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے برائے ہو جائیے آپ سمجھ لیجیے کہ راہل جی اور یہ آئے سے زوردار مگر تالیاں دو دو ہاتھ سے ریلی کا مقصد ہے یہی محبت اور پیار ہے آپ اور شریا نہیں یہ جو سٹی مار رہے ہیں یہ غلط ہے سٹی نہیں یہ سٹی کون بجا رہا ہے یہ سٹی نہیں مارنی ہے صرف آپ کو زوردار تالیوں سے ان کا سواگت کرنا مجھے دکھاؤ ایک بار کیسے کرو گے زوردار تالیاں زوردار کچھ لوگ بیٹھی بیٹھے ہیں وہاں پر شکریہ میں جتنے جو 5 منٹ ان کو ہیلی پیڈ سے یہاں تک لگیں گے میں گزارش کروں گا عمران نبی ڈار صاحب ہے ہمارے نیشنل کانفرنس کے ایک یوا نیتا عمران نبی ڈار صاحب کو زوردار تالیوں سے سواگت کیجئے یہ 5 منٹ آپ کے ساتھ بات کریں گے ڈار صاحب شکریہ میر صاحب یہاں اسٹیج پہ انت ناگ راجوری ایم پی نیا الطاف صاحب ہیں سعید صاحب ہیں اور اسٹیج پہ کانگریس کے تمام لیڈر حضرات بالخصوص جو آج یہاں پر راہل گاندھی مایوسی سے کہیں اس بارے چاہے ہمسائے گلی من چاہے گامس من اس پہ یکجہتی تھا تو کوشش کریں ہر جائے یتس تہ اہم سہ کنڈیڈیٹ سہ اہم کنڈیڈیٹ گھر
तीस मेजारिटी गचिन कि दिल्ली वाले गा पता कि पांच अगस्त जास कुवु इस फर्स्ट गैर जमहूरी म्यूजिक बंद करो प्लीज, जरा बैठो आप लोग। चौधरी साहब बैठो बैठो। हम अपनी आज की इस सभा की शुरुआत करने जा रहे हैं। आप आराम से अगर बैठेंगे, नौजवानों को मैं कहूंगा कि अभी अभी अपना पसीना मत बहाओ, अभी अपना पसीना मत बहाओ, जब वक्त आएगा तब करो, अभी आराम से बैठो। जितने भी साथी बाहर हैं वो अंदर आ जाए, अपने अपनी जगह पकड़ ले। मैं गुजारिश करूंगा, यहाँ पर हमारे डीडीसी मेंबरान हैं, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के हमारे कांग्रेस कैंडिडेट्स हैं और कुछ सीनियर साथी हैं, वो दो दो मिनट आपसे तब तक अपनी बात रखना चाहते हैं। तो अगर आप इत्मीनान से बैठे, अगर आप इजाजत दें मैं उनको बुलाऊं, आप बात सुनना चाहेंगे। तो मैं चौधरी अख्तर कसाना साहब को गुजारिश करूंगा कि वो आकर के यहाँ पर दो मिनट में अपनी अपनी भाषा में but it is almost when it comes to state hood it is BJP and Congress almost same thing but there is BJP has taken it okay. The question is why they took our state from us, what was the necessity to demolish the state okay and establish state okay. That is the common anger of the people of the Jammu and Kashmir, whether they belong to Jammu. It was a Dogra state, it was made and I think made by Dogras, and they have demolished this Dogra state, and that is the biggest anger in the people, either in Jammu or in Kashmir, Muslim and Dogras, Sikhs, Christians, everyone feels that. So what is there any at least job or the land protection which Congress yeah, has been talking about? Yeah, that we have assured that we will ensure that we will get state back, we will have the guarantee of our land to the locals, to the state subject holders, and the jobs creation in Jammu and Kashmir are restricted to people of Jammu and Kashmir. So that is what 35A was talking about? Yeah, that is what. So you want 35A back? Now in every part of the country people are demanding that the resources of any state should be given to the local people. That is what we had earlier by way of 35A which they have taken. We will restore that once we are in power. So this election, you know, it is a strange thing. You know, there are separatist groups like the Jamaat Islami which are boycotting elections in the past. Now there are people linked to Jamaat are participating, some people in jail, they are participating, who are the post boys of separatism. I think that is a good signal for democracy at least. जैसे हम कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, जो बहुत पहले उनको करना चाहिए था वो अब लेटली आए तो आए, और एवरी वन शुड अप्रिशिएट दैट। किसी रास्ते से, किसी भी तरीके से, किसी नाम से वो आए, जमहूरियत के रास्ते से तो आए। तो राहुल गांधी अब इस इलाके आपके सवाल पूछूंगा, राहुल गांधी अभी तो फर्स्ट फेज की ये दो रैलीज है, एक चिनाब वैली में संगलदान में, एक साउथ कश्मीर में।
अगले फेजेस के प्रोग्राम आगे बनेंगे और अगले दोनों फेजेस में भी राहुल गांधी जी कश्मीर भी और जम्मू भी। तो आप कहते हैं कि फॉर द फर्स्ट फेज यही दो राइजेस हैं, उसके बाद नेक्स्ट फेज के लिए राहुल गांधी, पूरे स्टेट के लिए मैसेज है। दो फेजेस have demanded at least one visit of Sonia Gandhi ji. People love Sonia Gandhi more and other star campaigns. Tamam Jorgen ji appeal over karna hai. Correct. Oh, you know, ke Rahul ji to aatam these visit because Rahul Gandhi is at the moment to talk about the board guy. Pani har kar ke is the number ji ne aur tumhe usadi bola. Where you can never know it. No issue. No issue. That isn't there a bit. Chhod do gate under, chhod do gate under. Make any difference because principle given that samra rahul ji ke matter aur tab banne jaa aur tera study aur padta andar kya yada gate andar jo sari strong claim and 4-5 states chalo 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 therefore there is no issue. Rahul Gandhi ji will go there to campaign for his own candidate. We should be gathered in the town for the Atalji Majuda Pil Dhawan ki tamam yuga sarki jo. Thank you so much. You are very kind. So much. So Congress the candidate from Duru. Cash ka bhi hum log ko you know patriotic security wala sakte hain. They will be actually trying to restore the job and land rights for the Jammu and Kashmir, which were being guaranteed by Article 35A, that was abrogated along with 370. So very important thing what Congress senior leader is saying about jobs and land. Besides restoration of statehood, that is will be the Congress promise during this election. Thank you. Was recorded. अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं जो दूरू शाहबाद जहाँ पर इस वक्त राहुल जी तशरीफ लाने वाले हैं, तो फिर इसके सिलसिले में यहाँ पर ये जो लाइव दे रहा हूँ, आप खुद देख सकते हैं कि इस वक्त लोगों की किस तरह भीड़ यहाँ पर जोश और जज्बे के साथ यहाँ पर किस कदर लोग नाराबाजी कर रहे हैं। नाराबाजी के बाद आप खुद लाइव जो मैं देख सकते हैं कितनी खुशी का इजहार कर रहे हैं। तो फिर मैं ये आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ अपने इस लाइव विजुअल में जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने चैनल के थ्रू। तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि जितने भी लोग ये लाइव देख रहे हैं इस लाइव को इतना शेयर करो, इतना शेयर करो, दरिया के और सैलाब के मानस इसमें लाइव आने चाहिए। लाइव विजुअल के साथ साथ मैं आप लोगों से इस वक्त जुड़ चुका हूं यहां पर इस फील्ड में, जो कि आप देख सकते हैं लोगों के अंदर कितना जज्बा और जोश मौजूद है। राहुल जी के आने पर लोग किस कदर इनका इस्तकबाल के लिए तैयार है, मैं यही कहना चाहता हूं। साथ ही साथ मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ मीर साहब को जो कि हमारे यहाँ पर कंटेस्टिंग कैंडिडेट है। इसके साथ मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी देना चाहता हूँ। लोगों का जज्बा और जोश देखकर मैं खुद परेशान हो गया किस कदर यहाँ पर लोग जमा है। तो फिर कैमरामैन से मैं गुजारिश करता हूँ वो कैमरा इधर उधर घुमाए ताकि दिखा दे कि लोगों की तादाद कितनी इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। तो सर आप मुझे बता सकते हैं आप यहाँ पर किस मकसद के लिए आए हैं? आराम से बैठेंगे, ये जो मस्तूरात है जो मैं वो भी आराम से बैठे, एक कैबिन पकड़े आराम से बैठे। यहाँ तो बहुत जुल्म है, इसीलिए ये हमारे साथ हर वक्त हर रोज कांग्रेस के साथ हमारा जेब हमारा दिल है, हमारे बच्चे बाल बच्चे इसके लिए तैयार है कि यहाँ जुल्म हटेगा और क्या, इसीलिए मीर साहब के साथ है हमारा। बाकी वसलम बहुत खतरा, हाँ हमें बहुत खतरा था, हमने बीपीएल चावल सच के जी ले रहा है, आज खाली वन के जी मिलता है, चीनी नहीं मिल रहा है, मिट्टी भी नहीं मिल रहा है, वो कितना जुल्म है, कौन सा अंधेरी है। इसीलिए हम चाहते हैं मीर साहब जिंदाबाद, मीर साहब जिंदाबाद। मोहम्मद हुसैन शाह है बासा चावल से, वेलकम। मैंने आपको ये लाइव वेल दिखा दिया इस वक्त अपने चैनल पर जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ किस कदर लोगों के यहाँ पर जो मौजूदगी है। इस मौजूदगी के साथ साथ मैं आप लोगों से आप यही कहना चाहता हूँ कि इस पूरी शाहबाद के एरिया में कांग्रेस के जो वर्कर हैं उनमें किस कदर जज्बा पाया जा रहा है और किस तरह नाराबाजी कर रहे हैं,
हुटिंग कर रहे हैं और तालियां बजा रहे हैं, खुद अपनी खुशी के का इजहार इस तरह ये कर रहे हैं। गम और गुस्से को खत्म करने के लिए ये तालियों से यहाँ पर गूंज उठाते हैं। गूंज उठाने के साथ साथ मैं इन लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि ये लोग यहाँ पर इतमान से रहे, राहुल जी आने वाला है तो फिर संख्या बढ़ सके। फॉर वॉचिंग सच ऑफ कश्मीर एट द ग्राउंड रिपोर्ट जीरो दूर शाबाद, थैंक यू वंस अगेन। सर रहते कहाँ? सर कपरन में रहते सर। तो आप यहाँ क्यों आए? सर आए सर, फिर लोग बोलने लगे, हमने बोला देखेंगे, हमको भी गवर्नमेंट जानती है, कुछ देती है नहीं देती है सर। आप क्या कुछ कहना चाहते हैं इसमें जो यहाँ पर आपका आना है तो इसके बारे में? सर को हमारी मदद होनी चाहिए सर, उसमें क्या सर सर हमें हैंडीकैप है सर, हमारी वहीं मदद होनी चाहिए, हमको कोई मकान देना चाहिए कोई। यहाँ पर इस फील्ड में आया हूँ, आप खुद देख सकते हैं लाइव तस्वीर मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है सर, यहाँ मौजूद है। इसके साथ साथ मैंने आपको इस भाई के साथ थोड़ा सा तारुफ कराया जो यहाँ पर आ रहा है, जब से गाँव है जो कि पूरे शाहबाद में चल रहा है, ठीक। मुझे यही उम्मीद है कि जो भी लोग देखेंगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके, ठीक है सर, ये जो चलना यहाँ पर आना ये सफलता हो जाएगी। और कुछ कहना चाहता है सर? हम गरीब लोग हैं सर, को हमारी मदद होनी चाहिए, और कोई है सर? और क्या इस वक्त इलेक्शन का दौर है, तो इलेक्शन के दौर में कुछ नहीं कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन बीजेपी के बाद सब कुछ हो सकता है, ठीक है सर। तो यही कुछ कहना चाहता है, ठीक है सर। हाँ तो ये देखो ये भी आवाजारी कर रहा है कि हमारी कुछ सहायता होनी चाहिए ताकि इसका भी रोजगार रोटी रोटी ठीक ढंग से चल जाए। ये देखो इसका पैर एक बिल्कुल बेकार है, बेकार होने के बावजूद भी फिर ये जगह में आया। मैं आपका सर हम यहीं पूरा कपड़ों से आए हैं शाहबाद साहब हमारे पास। शाहबाद मेरे वास्ते ही नहीं।
वाले हैं और एक बहुत बड़ी रैली आज यहां पर होने जा रही है, क्योंकि असेंबली इलेक्शन का बिगुल जो है वो बज चुका है, बड़े पैमाने पर तैयारियां हो रही हैं। लेकिन उसी के बीच लोगों का एक सैलाब जो है वो यहां पर इस स्टेडियम के अंदर आ चुका है। लोग हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। क्या नाम है आपका? कहाँ से है आप? जी, मैं यहाँ ऑब्जर्वर हूँ, राजस्थान से। आप थोड़ा सा बताइएगा, ये जो आज रैली होने जा रही कांग्रेस पार्टी की, राहुल गांधी जी आ रहे हैं, क्या कहेंगे? सबसे पहले तो बहुत खुशी हो रही है, क्योंकि बहुत ही उत्साह है सभी के बीच में। आप देख रहे हैं जैसे महिलाएं घरों से बाहर निकल रही हैं, और दिल से उनकी ख्वाहिश है कि वो राहुल जी की और उनको मजबूती प्रदान करें, और वो उन्हीं को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर, मीर साहब को सपोर्ट करने के लिए आई है। आप राजस्थान से यहाँ कश्मीर का सफ़र कैसा है? बहुत खूबसूरत, क्योंकि जितना खूबसूरत कश्मीर है यहाँ के लोग उतने ही खूबसूरत हैं। चलिए, और लोग हैं, क्या नाम है आपका? जी, मेरा नाम हमारा है, मैं डिस्ट्रिक्ट महिला प्रेसिडेंट हूँ अनंतनाग की। आप मुझे बताइएगा, जिस तरह से काफ़ी सारी और पार्टी समय जम्मू कश्मीर के अंदर है, कांग्रेस को कहाँ देख रहे हैं आप? जी सर, अभी आप खुद भी देख लीजिए कांग्रेस कहाँ पे है, टॉप पे है कांग्रेस, क्योंकि यहाँ पे सब लोगों को पता है कि वाहिद वो एक पार्टी कांग्रेस है जो गरीबों का सोचती है, जो यहाँ पे हर किसी गरीब के लिए उठती है। हर कोई स्टेप अगर यहाँ पे आप देख लें तो वो कांग्रेस उठाती है, तो कांग्रेस ही यहाँ पे आ गया। और इंशाल्लाह भाजपा कह रही है कि इनके पास दम नहीं था अकेले यहाँ पे लड़ने के लिए, इसलिए नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस किया। आप मुझे बताइए अभी भाजपा कहाँ पे है? वो तो पूरा बैक ले रहे हैं, अभी उनका तो कहीं पे कुछ है ही नहीं। वो कह रहे 50 पार करेंगे। नहीं, उन्होंने तो पिछली बार भी बोला था ना, तो पिछली बार क्या हुआ? पिछली बार का बताइए ना, क्या कर दिया उन्होंने? तो अब की बार वो बोल रहे हैं 50 के पार नहीं, वो तो मेरे हिसाब से 10 के पार भी नहीं कर पाएंगे।
महबूबा मुफ्ती जी भी कह रही कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने क्या कुछ किया है, जेलों से हमने लोगों को छुड़वाया है, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस मिलकर के आज फिर वही चीज़ें दोहराना चाह रही जी। आप ग्राउंड लेवल पे लोगों से बात कर लीजिए, आप उनसे पूछ लीजिए, मैं तो बोलूंगी नहीं, आप लोगों से पूछ लीजिए। ये हमारी एक लोकल वर्कर है, इनसे बताइए कांग्रेस ने किया क्या है। क्या ये जवान कांग्रेस इन कैसे दूत मत कांग्रेस है ना गाय गरीबी करतन दो वोट दे के विनुक्तान क्या कांग्रेस इन क्या कर विनुक्ता मत हां उसी ने से बादल पार्टी हम से तन मार रहे है कांग्रेस का पार्टी से मार रहे है से पीडीपी से वो रहे हो तो कांग्रेस से कांग्रेस कांग्रेस हुकूमत ने अस्सलाम वालेकुम कांग्रेस हुकूमत ने सब कुछ किया है यहां। महबूबा जी ने क्या किया, वो सिर्फ दावे करते हैं, बयानबाजी करते हैं, लड़ते हैं लोगों के साथ, मिनिस्टरों के साथ, उसको फिर सिर्फ लड़ना आता है और कुछ नहीं। यहाँ जो भी किया डेवलपमेंट यहाँ किया, बस मेयर साहब ने किया, सईद साहब ने किया, कांग्रेस पार्टी ने किया, राहुल जी ने किया, बाकी कुछ नहीं किया बाकी पार्टी ने। कितने खुश हैं आज राहुल गांधी? बहुत खुश, हम मोस्ट वेलकम कर रहे हैं राहुल जी के आने पर, हम बहुत खुश हैं। मोदी जी के लिए क्या कहेंगे? मोदी जी क्या करेंगे, वो बस हिंदुस्तान में बैठे हैं, इस बार हम इंशाल्लाह रहमान हम जीत के रहेंगे, कांग्रेस पार्टी हिंदुस्तान भी नहीं आगे यहाँ भी आगे इंशाल्लाह हम जीत के रहेंगे। आप क्या कहोगे? तो आप क्या कहना चाहते हैं कांग्रेस के बारे में, इस वक्त जो यहाँ पर ये प्रोग्राम चल रहा है इसके बारे में आप? वो बहुत खुश आए ना है कांग्रेस पार्टी के, बहुत खुश आएंगे, वो देंगे है बच्चे की एक नौकरी नहीं है, ये बेरोजगारी है वो अच्छा बनाएंगे। आपको लग रहा है कि कांग्रेस बेरोजगारी यहाँ की खत्म करेगी? हाँ कांग्रेस क्यों नहीं करेंगी, करेंगी बेरोजगारी खत्म लग रहा है। हाँ, 100%। हाँ, तो आपको किस कदर यहाँ पर देख रहे हैं इस वक्त कांग्रेस की जो अक्सरियत? हाँ राहुल गांधी आए ना बहुत खुश आ जाएंगी है, राहुल गांधी में 10 साल तारीख है 10 वरी गई मैं आपसे, मगर मे बच्चे बेरोजगार, तमिस गोस मे रोजगार मिलन, अमिस गोस राहुल गांधी सबस रोजन ये मे अम सुन कार्ड ते और कुछ कहना चाहते हो? हाँ मैसेज कुछ देना चाहते हो इस मैसेज के जरिए आप कुछ? वो है ना मैडम इसमें है, यही से मैडम आए पता करो है राहुल गांधी आएगी तो मैडम आप कुछ मैसेज देना चाहते हैं जो इस वक्त यहाँ पर ये चल रहा है, तो इसके बारे में कुछ लोगों को मैसेज देना चाहते हैं कांग्रेस की ओर? देखिए ये मैसेज तो कश्मीर की ओर से पूरे देश को है कि जिस तरीके से यहाँ पर हालात हैं वो किसी से छुपे हुए नहीं हैं, और कांग्रेस पार्टी दिनों दिन मजबूती की ओर जा रही है, लोगों में जो उत्साह है जो उमंग है, आज राहुल जी हमारे देश के नेता यहाँ पर आ रहे हैं, आप देख सकते हैं कि महिलाओं घरों से निकल रही हैं और बहुत खुशी के साथ उत्साह के साथ उनको मजबूती प्रदान करने के लिए यहाँ आ रही है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी जो है वो 36 कौम की पार्टी है, सभी को ले करके भाईचारे का एक संदेश दे करके देश में काम कर रही है। थैंक यू मैम। फिर मैं भूल गया आपका नाम क्या? क्षमा बानो, मैं यहाँ पर ऑब्जर्वर हूँ राजस्थान से। थैंक यू सो मच। दूर शाबाश जनरल आप सजाद कश्मीर। तो मैम आप कहाँ से है और किस मकसद के लिए यहाँ पर आए हो? महिला कांग्रेस से वाले आप अर्ली यहाँ पहुँच गए गुरु शाहबाद स्टेडियम में, यहाँ पर आज राहुल गांधी जी हमारे यहाँ तशरीफ लाने वाले हैं, तो फिर आप उसको कुछ कहना चाहते हो राहुल गांधी से कुछ कहना चाहते हो? हाँ, मैसेज में नहीं उसको, मुझे उसके साथ मिलना है, मुझे बहुत शौक है क्योंकि वो इतना अच्छा लीडर है, हम सभी उसको मिलने के लिए आए हैं आज गुरु में, हम इतने दूर से आए हैं सर। थैंक यू
शुक्र हुआ तो शुक्र है शुक्र है। गुलपान कर इधर आ जाओ इधर इधर ये मेला विंग है जो कि अनंतनाग से कॉन्स्टिट्यूंसी के से वाबस्ता है। तो फिर यहाँ पर आज मीर साहब के इस्तकबाल के लिए और साथ ही साथ ये राहुल जी जो हमारा सीनियर लीडर है कांग्रेस का उसके साथ यहाँ पर ये इस्तकबाल के लिए आए हैं। ये मैं महिला विंग दिखा रहा हूँ जो कि आप खुद लाइव दस में देख सकते हैं कि सजात कश्मीर चैनल पर होप आल व्यूअर्स विल सी दिस लाइव लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब फर्स्ट ऑफ ऑल। ऐसे रहना इधर फ्लैग पकड़ो अच्छे से फ्लैग अच्छी तरह से पकड़ो लहराना होल्ड में कर हूं के रास्ता रेट हूं साइड है ये रोय से। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर किस कदर लोगों में जोश पाया जा रहा है जोश जज्बे के साथ यहां पर ये जो परचम लहराया जाता है जो कांग्रेस के से वाबस्ता लोग हैं वो इसको सबसे पहले लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना उसके बाद देखेंगे कि जो हमारा दूसरी अलायंस पार्टी है एनसी और दूसरी तो फिर वो भी इसके साथ साथ ही साथ शाना बशाना खड़े रहकर हमारे इस प्रोग्राम को आज कामयाब बनाने में हेल्प करे। महिला कांग्रेस जिंदाबाद महिला कांग्रेस जिंदाबाद इंडियन नेशनल कांग्रेस जिंदाबाद इंडियन नेशनल कांग्रेस जिंदाबाद राहुल जी जिंदाबाद राहुल जी जिंदाबाद प्रियंका जी जिंदाबाद प्रियंका जी जिंदाबाद सोनिया जी जिंदाबाद सोनिया जी जिंदाबाद वीर साहब जिंदाबाद वीर साहब जिंदाबाद वीर साहब कदम बढ़ाओ।
फोटो एक ले लो खाली बस आप से फोटो एक ले लो।